हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है तुहाडा साडे यूट्यूब चैनल पैरी स्टडी ऑनलाइन ते। अज अपना टॉपिक है क्लास 8 दा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्लास 8 तो लैके अपर क्लासेस तक, 10th क्लास तक। टॉपिक दा नेम है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। स्टूडेंट फॉर्मूलिया दे विच कन्फ्यूज जरूर होंदे आ, पर आपां की फॉर्मूले बनाउणे आ, खुद आपां की ड्राइव करांगे फॉर्मूले ताकि तुहानूं ईजली याद रह जाण। फॉर्मूले नूं कदी भी रट्टा नहीं मारना, फॉर्मूले नूं बनाउणा सीखना आपां। तां कुछ आपां शेप दे फॉर्मूले, कुछ आपां नूं की है थ्री डिमेंशनल शेप्स गिवन है। थ्री डिमेंशनल दा मतलब लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट सब कुछ गिवन होएगा। ओके, आपां इहनां दे की फॉर्मूले ड्राइव करांगे। तां सब तो पहला जो आपां की है चीज़ दे फॉर्मूला ड्राइव कर रहे हैं, दैट इज़ अ क्यूबॉइड। सब तो पहला आपां फॉर्मूला ड्राइव करन जा रहे हैं क्यूबॉइड दे। क्यूबॉइड की हुंदी है? क्यूबॉइड इट इज़ मेड बाय सिक्स रैक्टेंगल्स, छे रैक्टेंगल्स तो मिलके बनी होंदी है। हुण देखो, एक डस्टर है, एक रैक्टेंगल की शेप है अपने को, सॉरी क्यूबॉइड की शेप है, जिंदे विच आ भी की है एक रैक्टेंगल है, ए साइड भी एक रैक्टेंगल है, इधर भी साइड की एक रैक्टेंगल है, ए भी अपने को एक रैक्टेंगल है, जो इनकी छत है टॉप है ये भी एक रैक्टेंगल है, जो इनका बेस है ये भी अपने को रैक्टेंगल। तो आप लिखांगे लैट एल बी का लेंथ, बी बी का ब्रेड्थ, एच बी का हाइट। एच अपने को है हाइट, एल लेंथ होगी, बी ब्रेड्थ होगी, एच अपने को होगी हाइट। हुण सब तो पहला इस चीज़ नूं देखो, आपां तीन चीज़ां दे फॉर्मूले ड्राइव करने हैं। फर्स्ट इज़ कर्वड सरफेस एरिया, जिन्हों आपां लेटरल सरफेस एरिया भी कह दें, लेटरल सरफेस एरिया। जे आपां इहदी शॉर्ट फॉर्म च जाइए दैट इज़ सी एस ए एंड दैट इज़ अ टी एस ए। ਉੱਪਰ ਲੈਣਾ ਆਪਾਂ ਸੀ ਐੱਸ ਏ ਕਹਾਂਗੇ, ਸੋਰੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐੱਲ ਐੱਸ ਏ, ਸੋਰੀ ਬਾਈ ਮਿਸਟੇਕ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਐੱਲ ਐੱਸ ਏ, ਲੇਟਰਲ ਸਰਫੇਸ ਏਰੀਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਡਸਟਰ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ, ਸੀ ਐੱਸ ਏ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ, ਕਰਵਰਡ ਸਰਫੇਸ ਏਰੀਆ ਜਾਂ ਲੇਟਰਲ ਸਰਫੇਸ ਏਰੀਆ ਦਾ, ਓਨਲੀ ਸਾਈਡਸ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨਾ, ਓਨਲੀ ਸਾਈਡਸ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨਾ, ਨਾ ਹੀ ਇਹਦੀ ਛੱਤ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਇਹਦਾ ਬੇਸ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨਾ। ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖੀਏ ਇਹਨੂੰ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਲੈਂਥ ਹੋਗੀ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੋਗੀ ਹਾਈਟ ਹੋਗੀ, ਓਕੇ, ਐਂਡ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੋਗੀ ਬ੍ਰੈਡਥ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਰੈਕਟੈਂਗਲ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਲੈਂਥ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਕੀ ਹੈ ਹਾਈਟ। ਹੁਣ ਰੈਕਟੈਂਗਲ ਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਐਡਜਸੈਂਟ ਸਾਈਡਸ ਦੀ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਐਡਜਸੈਂਟ ਸਾਈਡਸ ਦੇਖੀਏ, ਇਹ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਐੱਚ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਐੱਲ ਐੱਚ ਬਣ ਗਿਆ। ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਐੱਲ ਐੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੈਕਟੈਂਗਲ ਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਲੈਂਥ ਇੰਟੂ ਬ੍ਰੈਡਥ ਹੁੰਦਾ। ਬ੍ਰੈਡਥ ਕਿਉਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਐਡਜਸਟ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਬ੍ਰੈਡਥ ਨੂੰ ਇਨਕਲੂਡ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਪਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਲੈਂਥ ਹੈ, ਇੱਕ ਹਾਈਟ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਐੱਚ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਐੱਲ ਐੱਚ ਬਣ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਸਾਈਡ ਦਾ ਐੱਲ ਐੱਚ ਹੈ, ਤਾਂ ਦੂਜੀ ਸਾਈਡ ਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਹੋਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਐੱਲ ਐੱਚ ਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੇਮ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ। ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਐੱਲ ਐੱਚ ਪਲੱਸ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਐੱਲ ਐੱਚ। ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਰੈਕਟੈਂਗਲ ਹੈ, ਰੈਕਟੈਂਗਲ ਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਲੈਂਥ ਇੰਟੂ ਬ੍ਰੈਡਥ। ਪਰ ਜੋ ਇਹ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬ੍ਰੈਡਥ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਤਾ, ਐੱਚ ਕਹਿਤਾ, ਹਾਈਟ ਕਹਿਤਾ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਕੀ ਬਣੇਗਾ, ਐੱਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਏ ਐੱਚ ਬਣੇਗਾ। ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਜੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦਿਖ ਰਹੀ ਹੈ ਸ਼ੇਪ, ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਐੱਲ ਐੱਚ ਬਣ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜੇ ਇਹ ਐੱਲ ਐੱਚ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਹੋਏਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਐੱਲ ਐੱਚ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਆ ਗਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦੋ ਸਾਈਡਾਂ ਆ ਗਈਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀਆਂ, ਓਕੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਆਓ, ਇੱਧਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਬ੍ਰੈਡਥ ਹੈ, ਆਹ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਬ੍ਰੈਡਥ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਹਾਈਟ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਬੀ ਐੱਚ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬ੍ਰੈਡਥ ਹੈ, ਦੂਜੀ ਕੀ ਹੈ ਹਾਈਟ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਏਰੀਏ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਬੀ ਐੱਚ ਕਹਾਂਗੇ, ਓਕੇ। ਸੇਮ ਹੀ ਇੱਧਰ ਕਹਾਂਗੇ, ਇਹ ਵੀ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਬੀ ਐੱਚ, ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਬੀ ਐੱਚ ਪਲੱਸ ਬੀ ਐੱਚ। ਜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਦੇਖੋ, ਆਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਜੋ ਇਹ ਸ਼ੇਪ ਦਿਸ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐੱਲ ਐੱਚ, ਇਹ ਵੀ ਕੀ ਹੈ ਐੱਲ ਐੱਚ। ਇਹ ਵਾਲਾ ਸਰਫੇਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਬੀ ਐੱਚ, ਇਹ ਵਾਲੇ ਸਰਫੇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀ ਕਹਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਬੀ ਐੱਚ। ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਐੱਲ ਐੱਚ ਅਤੇ ਐੱਲ ਐੱਚ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ, 2 ਐੱਲ ਐੱਚ। ਬੀ ਐੱਚ ਅਤੇ ਬੀ ਐੱਚ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, 2 ਬੀ ਐੱਚ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਮਨ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, 2 ਐੱਚ ਇੰਟੂ ਐੱਲ ਪਲੱਸ ਬੀ। ਦੇਖੋ 2 ਵੀ ਕੋਮਨ ਆ ਰਿਹਾ, ਦੋਵਾਂ ਕੋਲੋਂ ਐੱਚ ਵੀ ਕੋਮਨ ਆ ਰਿਹਾ, ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਬਚ ਗਿਆ, ਐੱਲ ਪਲੱਸ ਬੀ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੀ ਐੱਸ ਏ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੀ ਐੱਸ ਏ ਆਫ ਕਿਊਬੋਇਡ।
जे आप इन्दे कोलों कोई होर चीज़ भी ड्राइव करना चाहिए तो आप कर सकते हैं। सी एस से कद इक्वल होएगा, जे आप थोड़ा जहा मॉडिफाई करिए लिख सकते हैं एच इंटू टू एल प्लस बी। मैं एच नू साइड से कढ़ लिया, टू नू अंदर लिखा। हुण ये चीज़ की होंगी है रैक्टेंगल का पैरीमीटर, तो सी एस से कद इक्वल होंगे एच इंटू पैरीमीटर ऑफ बेस, पैरीमीटर ऑफ बेस। तो आप लिख सकते हैं सी एस ए का इक्वल होंगे हाइट इंटू पैरीमीटर ऑफ बेस, दैट इज़ द बेस, दैट इज़ द बेस। बेस का पैरीमीटर की होगा लेंथ ब्रेड्थ, लेंथ ब्रेड्थ टू एल प्लस बी। सो आप कहेंगे सी एस ए का इक्वल है एच मल्टीप्लाई पैरीमीटर ऑफ बेस। पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आप चीज़ याद रखनी है, ये बहुत रेयर क्वेश्चन दे विच यूज़ होएगा, जिथे कंपीटिशन लैवल का आएगा उत्थे यूज़ हो सकता है ये वाला क्वेश्चन फॉर्मूला। ओके मोस्टली आप यही वाला यूज़ करांगे, दैट इज़ द सी एस ए। सी एस ए मैंने उम्मीद है समझ आ गया होगा। नैक्सट आप फाइंड करते हैं टी एस ए। हम देखो टी एस ए का मतलब की है, टोटल सरफेस एरिया, जिन्ना सरफेस है उनका टोटल एरिया कितना, दैट इज़ टी एस ए। हम देखो टी एस ए किवें बनेगा, साइडा इनकलूड होनगियां चारे पासे, ओके प्लस छत इनकलूड होएगी, प्लस की होएगा बेस इनकलूड होएगा। तो साइडा का एरिया तो आप फाइंड किया ही सी, किन्ना फाइंड किया सी, टू एल एच प्लस टू बी एच, ये साइडा का एरिया सी। हुण छत ते आ जाओ, आ वाली छत है अपने को, जे आप इस तरह देखिए हुण इहदे विच की है, एक तो लेंथ है एक ब्रेड्थ है, जे आप इहनूं इस तरह रखांगे ये ब्रेड्थ है ये की है लेंथ है, तो इहदा एरिया की बन गया अपने को, दैट इज़ एल बी। ठीक है, ये की बन गया अपने को एल बी। घर की छत जो तुम देख रहे हो तो उन्हें की बनेगा, लेंथ बनेगी एक ब्रेड्थ बनेगा, तो एरिया की बनेगा एल बी। सेम ही फर्श का बनेगा, जिवें आ फर्श है, इधर की है लेंथ इधर की है ब्रेड्थ, तो यह भी किन्ना हो गया एल बी प्लस एल बी। हुण एल बी तो एल बी किन्ना हो गया अपने को, टू एल एच प्लस टू बी एच प्लस किन्ना आ गया टू एल बी। जे तुसीं कॉमन कढ़ना चाहुंदे हो सारे चो टू कॉमन कढ़ लो, सो दैट इज़ एल एच प्लस बी एच प्लस एल बी, दैट इज़ टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड। ए मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड। टोटल च की आता है, चारे दा साइडा होंगे, जिवें अपना रूम है चारे कंधा इनकलूड होनगियां, छत भी इनकलूड होएगी बेस भी इनकलूड होएगा, दैट इज़ टोटल सरफेस एरिया। तुसीं बनाने सीखने, रट्टा नहीं मारना क्वेश्चन नूं, फॉर्मूले रट्टा नहीं मारना, तुसीं खुद ड्राइव करने। उस तो बाद आउंदी है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, वॉल्यूम। वॉल्यूम वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड। हुण क्यूबॉइड की वॉल्यूम की होगी, वॉल्यूम देखो किवें फाइंड करते आप। मान लो अपने को टैंकी है, ये अपने को क्यूबॉइड शेप की है टैंकी है, इन पानी पाना शुरू किया मैं, जो पानी पा रहा सब तो पहला की आता बेस भरना शुरू होएगा, जो थले वाला बेस है एक ही भरना शुरू होगा। जिवें मैं ग्लास की एग्जाम्पल ले ली, पानी पाना शुरू किया सब तो पहला बेस कवर होएगा, फिर हौली हौली की पानी का लैवल उपर जाता जाएगा। ओके पहला आप एरिया कवर किया बेस वाला, उस तो बाद की है हौली हौली हाइट नू की है कवर करना शुरू करता, जिवें टैंकी है इन्दे विच पहला बेस ते पानी पाऊंगा, हौली हौली इहनू सारा की है भरता। ठीक है, तो जो वॉल्यूम होंदी है मतलब कपैसिटी, इन्दे च किन्नी कोई चीज़ पाई जा सकती है, दैट इज़ इक्वल टू एरिया ऑफ बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट, एरिया ऑफ बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट। हुण आपां लिया क्यूबॉइड, इहदा बेस कहड़ी शेप दा, रैक्टेंगल, रैक्टेंगल दा एरिया की हुंदा लेंथ इनटू ब्रेड्थ, सो एरिया ऑफ बेस इज एल बी मल्टीप्लाई की आ गया अपने को हाइट, एच नूं आपां की लिया हाइट लिया, सो वॉल्यूम इज इक्वल टू एल बी इनटू एच, दैट इज द वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड, लेंथ इनटू ब्रेड्थ इनटू हाइट। ये सी अपने को वॉल्यूम। जो अपने को लास्ट फॉर्मूला है, दैट इज लेंथ ऑफ डायगनल, लेंथ ऑफ डायगनल। हुण लेंथ ऑफ डायगनल कित्थे आ, मान लो अपने कोई हॉल है, ठीक है, जिंदे विच क्यूबॉइड शेप दा लेंथ ब्रेड्थ ते हाइट गिवन है। कोई परसन आया कहिंदा इस रूम दे विच इस हॉल दे विच तुसीं सब तो लंबी रॉड किवें रख सकते हो, सब तो लंबी रॉड किवें रख सकते हो, तो मैं उन्होंने दस्या इस सिरे तो लैके इस सिरे तक,
इस टॉप तो लैके इतों इतों तक दैट इज़ द लोंगैसट रोड इतने आप रख सकते हैं ओके कमरे के एक किनारे तो लैके दूजे किनारे तक या इस टॉप तो लैके उस टॉप तक ठीक है उस बेस तक ये आप लोंगैसट लोंगैसट लेंथ होंगी है रूम की ओके सो इन आप कहने डायगनल कहने इन आप फाइंड किमें करते हैं स्केयर रूट ऑफ एल स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस एच स्केयर दैट इज़ द लेंथ ऑफ डायगनल जिमें खाली हों इत रखे इतें एक पासा हों एक इतने हों इधरले पास या एक पासा इतने हों दूजा पासा इधर हों ओके या एक पासा इधर टॉप पर हों दूजा इधर बेस पर हों या इधर टॉप पर हों या इतने की हों बेस पर हों की हों डायगनल हों सब तो लंबी लेंथ हों रूम की अंडरूट एल स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस की हों एच स्केयर ये अपने को चार फॉर्मूले क्यूबॉइड के जिंद आप फाइंड किया सी एस ए टी एस ए एंड वॉल्यूम एंड लास्ट इज़ द डायगनल लेंथ ऑफ डायगनल नैक्सट वीडियो के आप क्यूब के बारे डिस्कस करांगे।